मिलिए दुनिया के सबसे वफादार कुत्तों से जो कभी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। और लास्ट वाला तो अपने मालिक के लिए जान देने के लिए तैयार हो जाता है। पहले मेरी तरह जिसे पिटबुल पसंद है वो लाइक और सब्सक्राइब करे। नंबर 1 पर है जर्मन शेफर्ड, बुद्धिमान और रक्षक, ये आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। नंबर 2 पर है लैब्राडोर रिट्रीवर, प्यारे, दोस्ताना और फैमिली के सबसे अच्छे साथी। नंबर 3 पर है डोबरमैन, तेज, चौकस और अपने मालिक के प्रति हमेशा वफादार। नंबर 4 पर है अकिता इनु, एक बार दोस्ती हो गई तो जिंदगी भर का साथ निभाएंगे। सबसे लास्ट में है रॉटवाइलर, शक्तिशाली और वफादार, अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं। कौन सा डॉग रह गया?